मेरे सम्मानित साथियों, मैं एएस नोमानी बुंदेलखंड इंसाफ सेना का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ। आज मैं जनपद बांदा के प्रशासन से ये पूछना चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से कि जिस तरीके से ये जनपद बांदा का अशोक लाट है, इस अशोक लाट पे हज़ारों नहीं बल्कि लाखों लोगों को इंसाफ मिला है। लेकिन जिस तरीके से ये बांदा के अशोक लाट को, ये अनशन स्थल को, धरना स्थल को जिस तरीके से इनकी दीवारें तोड़कर, दरवाजे को तोड़कर एक नए सिरे से बनाया जा रहा है, अब जनपद बांदा के लोग अपने इंसाफ के लिए, अपने न्याय के लिए कहाँ बैठेंगे, एक बड़ा सवाल है। इसलिए मैं प्रशासन से ये मांग करना चाहता हूँ कि वो तत्काल इस मामले को लेकर के एक प्रेस नोट जारी करे, अब बांदा वासियों की अवगत कराए कि धरना स्थल ये रहेगा या कहीं और रहेगा। वरना अन्यथा की स्थिति में बुंदेलखंड इंसाफ सेना के लोग यहाँ के लोगों को इंसाफ दिलाने के हेतु और न्याय दिलाने के लिए यहाँ पे धरना प्रदर्शन करने के लिए बाध्य होंगे, जिसकी पूरी जिम्मेदारी शासन और प्रशासन की होगी।